फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं एक पेपर एरोप्लेन। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करके सब्सक्रिप्शन में जो बेल आइकन का बटन है उसे ऑल पर सेट करना ना भूलें। ये देखिए दोस्तों, अब हमारा ये पेपर प्लेन पूरा तैयार हो चुका है। ये बहुत ही अच्छा दिख रहा है। अब बारी है इसे टेस्ट करने की। ये देखिए दोस्तों, हमारा प्लेन अभी उड़ रहा था। अब हम उसे एक बार और टेस्ट करके देखेंगे।